हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर व्लॉग। सो आज हम लोग जा रहे हैं लैमिंगटन जो है ग्रैंड रोड में। तो हम लोग जा रहे हैं, आज 3 लोग हैं, लाइक मैं, मैनेजर और साई आ रहा है। इधर तक आया और फिर से ऊपर गया लाइक पानी पीने के लिए। सो अब वो आएगा नीचे तो हम लोग निकल जाएंगे। और हर बारी की तरह वही लेट करता है पूरा, क्या बोले। सो आज हम लोग जाएंगे, मुझे पीसी बिल्ड करना है। सो उसके लिए हम लोग कुछ कंपोनेंट्स लेने जा रहे हैं, लाइक मॉनिटर वगैरह देखेंगे उधर जो लेना है, और बाकी का जो कुछ भी होगा वो देखेंगे। और आपको लैमिंगटन क्या है लाइक वो पता नहीं होगा ना, तो आज देखो मैं सब इधर ही नहीं बताऊंगा। सो निकलते हैं, अब उसको आवाज देते साई साई आ रहा हूँ बहनचोद, गाना गुच्छा इंसान के। तो वो आ जाएगा तो हम लोग बाहर वेट करते हैं। सो चलो, भोसडी हर टाइमला लेट करतो. एडा बनेडा करके टी शर्ट चेंज करके आया। वो ह्याच्यावरती पावर जातं रे, ब्लू ब्लू आहे. सो जा रहे हैं, निकल गया अब। तो गाइस ट्रेन के लिए रुके हैं, अब ट्रेन आएगी तो निकल जाएंगे आई वगैरह। सो गाइस अभी हम उतर गए माहिम स्टेशन। तो अब इधर से जाएंगे ग्रैंड रोड, ट्रेन चेंज करके। इधर तो गाइस ट्रेन आ गई, अब इस ट्रेन से जाएंगे ग्रैंड रोड। तो 2 ट्रेन चेंज करनी पड़ी हम लोगों को वडाला से। तो अब जा रहे हैं, जाते हैं उधर ही आपको मिलता हुआ। गांड फुला माचो। सो गाइज ग्रैंड रोड स्टेशन से ईस्ट से बाहर आया मैं, ये देखो ईस्ट से बाहर आया। और इधर से ये जो ब्रिज है ना उसके इधर ही, इधर आने के बाद ऊपर स्काई वॉक है पूरा। तो यही से सब कुछ जो नॉर्मल स्टोर्स, जो स्ट्रीट वाले दुकान होते हैं ना, वो सब है। अब इधर से ये जो गली जा रही है ना, इधर नहीं जाने का, इधर नहीं जाने का है, इधर जाने का है, समझा। सो इधर जाने का। तो उधर से लेफ्ट करने के बाद ये छोटा सा एक फैशन मार्केट है, जो नॉर्मल अपने कपड़े वगैरह, बैग वगैरह सब कुछ है। और ये ऊपर से ब्रिज है, तो ब्रिज के नीचे ही सब कुछ लगा है। और अब जाते हैं इधर से, मतलब वो जो आगे। तो गाइस और आपको पता नहीं होगा तो आदिदास और पोमा जो बड़े बड़े नाम होते हैं ना ब्रांड्स के, उसका जो भी कुछ भी कॉपी बनाते हैं ना, तो उनके लिए ऐसे ही नाम रखते हैं, आदिदास पोमा वैसा। तो वो वाले शूज़ इधर मिल जाते हैं। तो और बच्चों के वगैरह सब कुछ है। तो अब इधर से जाएंगे और इधर से ऐसा क्रॉस करना है। ये जो बिल्डिंग है ना, उधर के पूरा नीचे से पूरा लैमिंगटन स्टार्ट हो गया। ये रोड क्रॉस करने के बाद पूरा लैमिंगटन रोड स्टार्ट हुआ। सो जाते हैं और देखेंगे कौन से दुकान में घुसेंगे वो। चलो, तो इधर से पूरा स्टार्ट होने के बाद, क्रॉस करने के बाद पूरा ये लैमिंगटन रोड ही है। इधर से दोनों सड़क के दोनों साइड से पूरा लैमिंगटन रोड है। तो अब जाएंगे एक दुकान में कौन से, और एक्सप्लोर करेंगे जो कुछ भी चाहिए वो। यहाँ पे बाहर स्ट्रीट्स पे भी पूरा दुकान का ये वही होता है सब कुछ। तो देखते हैं अब इधर जाके लेंगे वो। तो गाइस
एक स्टोर में हम लोग घुस गए, ले लिया अभी मॉनिटर। बहुत भीड़ है इधर, लाइक बहुत पब्लिक आती है। अभी इस दुकान से हम लोगों ने ले लिया अब मॉनिटर, तो अब निकल जाएंगे और देखेंगे आगे। अभी बाय करके हो गया हमारा, बहुत गंदा आ रहे बाल मुँह पे, तो बाय करके हो गया। हम लोग जा रहे हैं घर पे। सो इधर से निकल रहे हैं अब। साई ने और उसने वो बाय वगैरह ले लिया थोड़ी देर, तो अब इधर से जाएंगे। जैसे अभी हम लोग एक ग्रैंड रोड स्टेशन, ये लोग टिकट निकाल रहे हैं। अभी थी वो, हम लोग कुछ अलग वाला लाइक डिसाइड करके आए थे, बट कुछ अलग वाला ही लिया। उन्होंने जो प्रेफर किया वो बोले कि उससे ये बेटर है, और थोड़े से गाला डाल के ये वाला अच्छा क्वालिटी है और लाइक अच्छा रेजोल्यूशन वगैरह है। सो इसलिए हम लोगों ने ये वाला पीसी लाइक मॉनिटर बाय किया, और अब निकले उधर से। उनसे बहुत कुछ लाइक ऐसा इंफॉर्मेशन पता चली, तो अब खड़े ट्रेन का वेट कर रहे हैं, फिर निकल जाएंगे। तो गाइस अभी हम लोग आ गए ग्रैंड रोड से, कौन से माहिम स्टेशन। अब इधर से ब्रिज क्रॉस करके उधर जाएंगे, उधर से पकड़ेंगे CST ट्रेन, और उधर से वडाला स्टेशन। तो जाते हैं। नीचे तो गाइज हो गया सब कुछ बाय करके। वो अंकल ने बहुत सारी हेल्प की, मतलब जो नहीं पता था वो उन्होंने बताया। जो लाइक उन्होंने बहुत अच्छा रेजोल्यूशन वाला प्रेफर किया, और वो हम लोगों ने परचेज़ किया। सो और भी बहुत कुछ उन्होंने बताया कि लाइक ऐसा अपग्रेड कर सकते हो, तो अगले टाइम से उधर ही जाएंगे। तो उनके साथ थोड़ी सी ऐसा फ्रेंडशिप टाइप हो गया। तो अब हम लोग आगे उधर से, इतना कुछ आज दिखाने का नहीं था, लाइक मैंने ऐसे ही व्लॉग बनाया आज, मुझे मन था इसलिए मैंने बनाया कि लाइक जो मेरा पीसी बिल्ड है उसका पूरा का एक प्लेलिस्ट होगा उसमें, मतलब वीडियोस का पूरा व्लॉग्स का एक पूरा प्लेलिस्ट बनाऊंगा। तो ट्रेन आ गई शायद, हाँ ट्रेन आ गई हमारी। तो अब हम लोग जाएंगे, ट्रेन में चढ़ जाएंगे। और उधर हम लोग जब गए ना, तो पूरा मतलब मैंने नॉर्मल थोड़ा सा क्लिप्स लिए, उसके बाद हम लोग बहुत बात कर रहे थे। तो पीसी भी उधर से आया, मतलब मॉनिटर लाया उन्होंने, फिर दिखाया और लेके परचेस करके हम निकल गए। और लाइक उधर थोड़ा सा कुछ खाया वगैरह, और अब हम लोग निकल गए। अब इधर जाएंगे, वडाला जाएंगे इधर से, और उधर से पनवेल जाएंगे। सो अब ट्रेन आ गई, अब निकलते हैं, बैठते हैं ट्रेन में। चलो, ट्रीटमेंट मिल रही है, सब कुछ लेके सब घूम रहे हो। अभी हम लोग आ गए घर पे, अभी मैं टेरेस पे हूँ। तो लाइक जो कुछ भी था वो आपने देखा फुल डे, मतलब ज़्यादा कुछ नहीं था आज, नॉर्मल। मैं पनवेल से आया, इधर से शूट करना चालू किया। सो पूरा का पूरा ट्रेन का ट्रैवलिंग था। सो ट्रेन से गए हम लोग उधर। जिन लोगों को लैमिंगटन नहीं पता होगा ना, तो उन लोगों के लिए मैंने आज का थोड़ा सा ऐसा ब्लॉग बनाया, क्योंकि उधर जो कुछ भी होता है ना, जो कंप्यूटर्स के बारे में ही होता है सब कुछ। लाइक उसका ही सब कुछ शॉप्स है, मतलब जो आपको अपग्रेड करना है वो सब कुछ उधर ही मिलेगा आपको लैमिंगटन में। अगर आपको भी कभी विजिट करना होगा, आपका भी कुछ काम होगा अपग्रेड वगैरह का, तो आप जा सकते हो, या पर्सनल बिल्ड भी करवा ले सकते हो। तो हम लोग गए थे, मैं पहली बार गया था तो मैंने उधर देख के आया था। तो इस बार मैं लाइक परचेस करने के लिए गया, और जाके मैंने मतलब अभी मॉनिटर किया। बाद में धीरे धीरे करके लेंगे सब कुछ, तो वैसे वाले ब्लॉग बनेंगे। और नेक्स्ट आपको शायद से एक चीज़ मंगाई है, उसका लाइक आएगा अनबॉक्सिंग, या लाइक इसका है मतलब जो अपना जो अभी मॉनिटर लिया ना उसका रिव्यू करूँगा शायद से। तो वैसे वाली वीडियोस आने वाली है बहुत सारी, और ब्लॉग का भी बहुत चालू है। मतलब थोड़े दिन से मैं डाउन था, क्योंकि कुछ कंटेंट नहीं था, थोड़ा सा बीमार था, इसलिए मैंने कुछ डाला नहीं। तो अब से पूरा कंटिन्यू आएगा। तो अब मिलते हैं सीधा नेक्स्ट वाली वीडियो में। सो लव यू ऑल, बाय, टेक केयर।